Today again we will revise on what God can speak to us through the Samaritan woman. और हम आज हम उसी के बारे में पढ़ेंगे जो परमेश्वर ने हमें सिखाया था सामरी स्त्री के बारे में. One full chapter in the Bible is devoted to her. और एक पूरा जो अध्याय है वो इस स्त्री के बारे में लिखा गया है. And that is written by the Apostle John. और ये प्रेरित यूहन्ना के द्वारा लिखा गया है. It is not mentioned in any other book, any other gospel. और ये किस और बाइबल के किसी भी सुसमाचार की किताब में इसका वर्णन नहीं है. और And from here we see how kind and compassionate our Lord Jesus is. और हम यहाँ देखते हैं कि कितना दयालु है परमेश्वर यीशु मसीह. And we can see he spoke to them about the filling of the Holy Spirit and how to worship God. और हम देखते हैं यहाँ पर कि वो कैसे बताता है कि पवित्र आत्मा से भरना और परमेश्वर की महिमा करना क्या होता है. And how to live a satisfied life in this world by being filled with the Holy Spirit daily. और कैसे हम एक संतुष्ट जीवन जी सकते हैं इस संसार में पवित्र आत्मा से भरे रहकर. And there are so many things we have learned it and we must think about how good God is. और हम इस यहाँ पर बहुत सारी बातों को सीखते हैं ये अगर इस बारों बातों के बारे में हम सोचे कि परमेश्वर कितना भला है. God knows all our secrets, all our problems, all our hidden weaknesses. परमेश्वर जो है वो सब कुछ जानता है. क्या हमारी कमजोरी है, क्या हमारा पाप है, जो कुछ छुपा हुआ है परमेश्वर के सामने सब कुछ खुला है. Jesus knew everything that was there about the Samaritan woman, even though he had not met her. God gave him the insight that this was her problem. और यीशु मसीह को पता था कि उस सामरी स्त्री के बारे में कि वो क्या छुपा रही है. ये सब यीशु मसीह को पता था. But she was so honest to acknowledge her fault. और वो बहुत ही ईमानदार थी अपने गुनाह को अपनाने में. To a complete stranger, she said, "Yes, this is correct what you said. Yes." और वो जो अजनबी था उनके लिए वो अजनबी था जो यीशु मसीह था उसके सामने बैठा था. फिर भी उसने उनके सामने अपने गुनाह को कबूल किया कि हाँ जो तुमने बोला है वो सत्य है. And because she was so honest, the Lord Jesus could speak to honest people and tell her how to get salvation and how to receive the Holy Spirit. और क्योंकि वो ईमानदार थी इसलिए ईमानदार लोगों से यीशु मसीह बात करते हैं कि कैसे परमेश्वर उनसे प्रेम रखते हैं और कैसे पवित्र आत्मा से भरते हैं. He said that in verse chapter 4, John chapter 4. यूहन्ना की किताब अध्याय 4. Verse 13. तेरहवां वचन. Anyone who drinks this water will soon become thirsty again. But those who drink the water and 14, those who drink the water I will give will never be thirsty again. It will become a fresh bubbling spring within them, giving them eternal life. यीशु ने उसको उत्तर दिया कि जो कोई यह जल पिएगा वह फिर कभी प्यासा न होगा. 14 वचन. परंतु जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा वह फिर अनंत काल तक प्यासा ना होगा. वरन जो जल मैं उसे दूंगा वो उसे उसमें एक सोता बन जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा. This lady, she was looking for happiness in she must have wanted good clothes, wanted a good life. All so she married so many men one after another seeking happiness. और ये जो स्त्री थी वो खुशियों को ढूंढ रही थी कि अच्छे कपड़े अच्छा खाना उसे मिल जाए इसलिए उसने बार बार विवाह किए. And no husband could satisfy her. पर कोई भी उनमें से कोई भी पति उसको संतुष्ट नहीं कर पाया. And Jesus told her everything about her life. और यीशु मसीह ने उसको उसके जीवन का सब कुछ बता दिया. And he said, see, those who drink this water will become thirsty again. That means the more we get money and comfort, we'll never be satisfied. We want more and more of that. और यहाँ पर वचन में लिखा है कि जो कोई यह जल पिएगा वो फिर प्यासा होगा. मतलब कि हम जितना हमें संसार का मिल जाएगा हमें फिर से उसकी प्यास होगी कि हमें और मिल जाए. But Jesus said, those who drink the water that I give, it will become in them a well of water inside them and it will start overflowing and then that will lead to a true happiness that is eternal life. और पर यीशु मसीह ने कहा परंतु जो कोई उस जल में से पीता है जो मैं उसे दूंगा
फिर वह अनंत काल तक प्यासा ना होगा, वरन जो जल मैं उसे दूंगा उसमें सोता बन जाएगा, मतलब अनंत काल की खुशियां और आनंद उसके जीवन में आएगा। Jesus said in John chapter 10 that I am come to give them life and give it abundantly. और यीशु मसीह ने यूना के 10वें अध्याय में कहा है कि मैं तुम्हें जीवन देने आया हूँ, बहुतायत का जीवन। That means the I'll get so much of I'll be so happy in life that I don't want the joys of this world of having good food and good clothes and parties and entertainment. और ये वो जो जीवन है उसमें उसमें ये खुशियां नहीं है जिसमें हम जो हम बड़ी बड़ी पार्टीज कर लें या अच्छे कपड़े पहन लें, अच्छा खाना खा लें, Or having a good house. या फिर आप हमारे पास अच्छा बड़ा घर हो। No, he said, in the presence of God, there is fullness of joy. ऊपर उन्होंने कहा कि परमेश्वर की उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है। That is written in Psalm 16. In the presence of God, there is fullness of joy. Joy is so tremendous when we walk with the Lord. और ऐसा भजन संहिता 16 में लिखा गया है कि परमेश्वर की उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है, बहुत ही अद्भुत तरीके से हमें आनंद प्राप्त होता है। And we have the peace of all times. We won't be worried because God is in control of our life. हमें हर तरीके से शांति मिलती है क्योंकि परमेश्वर का जो नियंत्रण है हमारे जीवन पर होता है। And there'll be tremendous love in our hearts towards God and towards all our fellow human beings. और हमारे हृदय में बहुत सारा प्रेम होता है परमेश्वर के लिए और जो आसपास हमारे जो हमारे लोग हैं उनके लिए भी। God will take away all the hatred from our life and give us love towards people and our love for our enemies and all people. और जो यीशु मसीह है हमारे हृदय में से सारी नफरत को निकाल देता है, फिर हम अपने दुश्मनों से जो हमसे प्रेम नहीं रखते उनसे भी हम प्रेम रख पाते हैं। This is what Jesus meant when he said, I'll give you living water. और यही मतलब था ये कहने का यीशु मसीह का कि मैं तुम्हें जीवन का जल दूंगा। And that is the one that that this once we have living have the living water, we will be so satisfied and it will become like a big river from our life and it will be spread to others also. और यही जीवन का जल यदि हमें मिल जाता है तो हम जो जीवन का जल है उसको पाकर हम नदी बन जाएंगे ताकि हम दूसरों तक भी पहुंचा सकें। And this woman said, Lord, please give me this water so I don't have to come every day to this well in the middle of the afternoon. और वो सामरी स्त्री यीशु मसीह से कहती है कि वो जल मुझे भी दे ताकि इतनी दूर तक मुझे पानी भरने ना आना पड़े। And Jesus saw that she had an interest that she wanted true peace and joy and love in her heart which she did not have. And because of that, she asked this question. और फिर यीशु मसीह ने देखा कि उसके अंदर वो सच में भूखी है, प्यासी है कि वो शांति आनंद प्रेम को पा ले, इसलिए उसने इस सवाल को पूछा है। Then Jesus exposed her sin and told her, "This is the sin that you are doing. You are living with your husband, and you have 5 husbands, and the person you are living now is not your true husband." फिर यीशु मसीह ने उसका पाप जो था उसके सामने उजागर किया कि तुम्हारे 5 पति रह चुके हैं और अभी जो है वो तुम्हारा नहीं। And because she was honest to acknowledge that and say that what the Lord said was right, the Lord told her how to worship in truth and spirit. और फिर उसके बाद जो सामरी स्त्री थी उसने स्वीकार किया कि हाँ ये सत्य है जो आप कह रहे हैं वो सही है, और फिर यीशु मसीह ने उनको बताया कि कैसे आत्मा में आराधना करनी चाहिए। Verse 23, Jesus said, "But the time is coming, indeed it is here, now where true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. The Father is looking for those who will worship Him this that way." 23वां वचन कहता है, परंतु वह समय आता है वरन अब भी है जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूंढता है। So dear sisters, wherever you are in your house, you can worship God in spirit and truth by the power of the Holy Spirit. और इसलिए बहनों आप जहाँ कहीं भी हो अपने घर में आप अपने यीशु मसीह की आराधना कर सकते हैं पूरे पवित्र आत्मा से भरकर। You should worship it in truth. That means don't hide your sin from God. और आप सच्चाई से आराधना कर सकते हैं, मतलब कि कोई पाप छुपाना रहे ना छुपा। Don't be a hypocrite. Don't be a hypocrite. ढोंगी ना हो। Don't try to hide your sin. कभी भी अपने पाप को छुपाने की कोशिश ना करें। Tell it to the Lord. He knows everything about you beforehand. और परमेश्वर को बता दे, वो आपके बारे में सब कुछ जानता है आपके जीवन में घटने से पहले। And in spirit means have a humble spirit. और वो हमें शांत आत्मा, दीन आत्मा देता है। So with the humble spirit, when we come to God, God will bless us.
और यदि हम उसी दिन आत्मा के साथ परमेश्वर के पास आते हैं तो परमेश्वर हमें आशीष दे। And the Lord told her, God, she said, we are waiting for the Messiah to come to speak us the truth. और फिर वो सामरी स्त्री कहती है यीशु मसीह से कि हम वो मसीह का इंतजार कर रहे हैं जो हमें सारी सच सच बातें बता देंगे। And Jesus told her all alone that I am the Messiah. और फिर यीशु मसीह ने उस पर प्रकट किया जहाँ जब वहां पर कोई भी नहीं था कि मैं ही हूँ वो मसीह। And this is a revelation that he gave her, and because of that, her life changed. और ये प्रकाशन जो था उसको मिला और उसके बाद उसके जीवन बदल गया। And we know that then all of a sudden the disciples came. They had gone to buy bread from the village. They came back and suddenly found that Jesus was alone with this woman. और फिर उसके चेले जो हैं वो रोटी लेकर आते हैं वहां पर और देखते हैं कि ये जो यीशु मसीह है वो इस स्त्री के साथ यहाँ पर अकेला बैठा है। And they were very surprised, but they could not open their mouth and ask him also. वो बहुत चौंक तो गए पर अपना मुंह नहीं खोला कुछ पूछने के लिए। And the woman suddenly left a pot of water, whatever she had, she left at the well and she ran back to the village to tell the other villagers about Jesus. और वो सामरी स्त्री जो है जो पानी भरने के लिए लाई थी वो वहीं रख देती है और दौड़ कर जाती है वहां पर लोगों को बताने के लिए कि वो मसीह से मिली है। So whenever the Lord blesses us, we will always be eager to tell this good news to all the people around us. और जब हमें ये अच्छी खबर मिल जाती है सुसमाचार मिलता है तो हम हमेशा उत्सुक रहते हैं ये दूसरे लोगों को बताने के लिए भी। All are sinners. We are all living in sin. All the people around us are living in sin. And this is the message that Jesus Christ has come to save us from our sin. और हम सब पापी हैं। हम सब जो हमारे आसपास रहते हैं वो भी सब पापी हैं। और फिर हम बताते हैं कि यीशु मसीह हमारे लिए जो हमारे पाप को जो जिसने उठाया है वो उसने कैसे बड़े काम किए। And this is the good news that we can tell all the people around us, just like the Samaritan woman told. और ये एक अच्छी खबर है जो जो हम सब सब लोगों में बांट सकते हैं जैसे सामरी स्त्री ने बांटा। So we can now tell the people whom we know about Jesus. और हम लोगों को बता सकते हैं जो कुछ हम यीशु मसीह के बारे में जानते हैं। God has blessed your life. Please tell other people about the Lord. परमेश्वर ने हमारे जीवन को आशीषित किया है हमें दूसरों को जाकर ये बताना है। Tell your relatives, your friends, on your everybody whom you know that God is good and He loves you very much. और हमारे रिश्तेदारों को हमारे दोस्तों को सबको जाकर बताना है कि यीशु मसीह बहुत ही अच्छे हैं भले हैं। The problem in our life is because of our sin, and we confess our sins to God and repent, then God will give us the Holy Spirit, and we will be having a very blessed life in this world. दिक्कत सिर्फ इतनी है कि हम अपने पापों को उनके सामने मानते नहीं है। यदि हम मान ले तो हमें बहुत ही आशीषित जीवन मिलेगा। But the disciples brought bread and they told Jesus, please eat. और फिर चेले आते हैं और यीशु मसीह से कहते हैं कि ये भोजन कर लो। But verse 32, Jesus said, Jesus replied, I have a kind of food you know nothing about. और 32 वचन? Yeah, 32 वचन. 32 वचन 32 वचन में कहता है परंतु उसने उनसे कहा मेरे पास खाने के लिए ऐसा भोजन है जिसे तुम नहीं जानते। That the meaning of that the Lord was interested in saving souls and bringing people the kingdom of God to the lives of other people. और ये नहीं जानते कि यीशु मसीह की दिलचस्पी सिर्फ इसमें है कि जो आत्माएं हैं वो बचा ली जाए। That is why he came into this world. इसीलिए वो इस पृथ्वी पर आए हैं। And that is why we are also in this world. और इसीलिए हम इस संसार के हैं। We are not come to eat and drink and to have a good make a good profession or become famous in this world. और इसलिए हम भी संसार में आए हैं। इस संसार में हम खाने पीने या बहुत ही ज्यादा मनोरंजन या मजा करने के लिए नहीं आए। Jesus Christ has called us and told us to be disciples and make disciples of other people to all the people whom we meet. और यीशु मसीह ने आज्ञा दी है कि जाओ और चेला बनाओ। And this is the will of God. It says in verse 34, Jesus explained, My nourishment comes from doing the will of God who sent me and from finishing his work. और यही है परमेश्वर की इच्छा। यीशु ने उनसे कहा 34 वचन में मेरा भोजन यह है कि अपने अपने भेजने वाले की इच्छा के अनुसार चलूं और उसका काम पूरा करूं। So all of you sisters, God has a specific plan that every day you can do His will. और इसलिए बहनों परमेश्वर के पास हमारे लिए बहुत ही अच्छी योजनाएं हैं। हमें परमेश्वर की इच्छा को पूरा करना है। In all the ordinary things that you do in your life, day-to-day things, think about the Lord and do everything as unto the Lord. और जो भी हम घर के काम या साधारण से जो भी काम हम हमारे घर में करते हैं हमें यीशु मसीह के बारे में सोचना है
और उसकी महिमा करनी है, एंड प्रे फॉर अदर्स, दूसरों के लिए प्रार्थना भी करना है, प्रे फॉर योर फ्रेंड्स, योर रिलेटिव्स एंड द पीपल इन द चर्च, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने दोस्तों के लिए और चर्च के सभी सदस्यों के लिए प्रार्थना करें एंड एनकरेज देम, और उनको प्रोत्साहन दें। डोंट सिट एंड गॉसिप एंड बैकबाइट अबाउट अदर पीपल, बैठकर चुगली करना या पीठ पीछे बातें करना नहीं है। Jesus didn't tell anything about that that girl, about that Samaritan woman to the disciples and told them that she is all these things, all the what, all the details about her personal life. और sorry brother, Jesus did not tell the disciples all the details of the Samaritan woman to the disciples. यीशु मसीह ने अपने चेलों को नहीं बताया था कि ये सामरी स्त्री है, इसने ऐसा काम किया है और उसके जो पाप थे उनके सामने उजागर नहीं किए थे। He didn't come to expose them publicly. He wanted people to be saved and come out of their bad habits. और वो ये चाहता था कि वो अपने पाप से बाहर निकल जाए, जो गंदी आदतें हैं उससे बाहर निकल जाए। Jesus said there are so many people eager to hear the gospel. और बहुत सारे, यीशु मसीह ने कहा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यीशु समाचार को सुनने के लिए उत्सुक हैं। Verse 35, Jesus said, "You know the saying, 4 months between planting and harvest, but I see, awake." And look up all around, the fields are already ripe for the harvest. The harvesters are paid good wages, and the fruit they harvest is the people brought to eternal life. What joy awaits both the planter and the harvester alike. और 35 वचन में क्या तुम नहीं कहते कि कटनी होने में अब भी 4 महीने पड़े हैं? देखो, मैं तुमसे कहता हूँ, अपनी आंखें उठाकर खेतों पर दृष्टि डालो कि वे कटनी के लिए पक चुके हैं। 36 also. 36 वचन, और काटने वाला मजदूरी पाता है और अनंत जीवन के लिए फल बटोरता है, ताकि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर आनंद करें। Yes, both when we serve the Lord and tell the good news to other people and share the good news of Jesus Christ, we will also get a tremendous reward in heaven. और हम अपने जो जानने वाले हैं उनको सुसमाचार सुनाएं और उनके साथ आनंद करें, ताकि हम स्वर्ग में, हमारे लिए बहुत ही अद्भुत एक इनाम रखा है। So, dear sisters, God has given you an opportunity to tell your neighbors and friends and all the people around you about the goodness of God. और इसलिए बहनों, परमेश्वर ने आपको अवसर दिया है कि ये जो खुशखबरी है अपने पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों में, दोस्तों में बांटे। And then because of this good news, Jesus spoke to this girl, this woman. She brought the whole of the village to Jesus and they also got converted. और इस सामरी स्त्री से यीशु मसीह ने बात की और इसके द्वारा जो पूरे जो गांव के जो उसके लोग थे वो बचाए गए थे। So we should just be messengers and do our part. The Holy Spirit will do the remaining part. और हम जो हैं वो संदेश देने वाले लोग हैं और जो हमें अपने अपना काम करना है और बाकी का जो काम है वो पवित्र आत्मा हमारे द्वारा करेंगे। You see how the Lord Jesus cares for all of us, even those people. These Samaritans were outcasts and they were though none of the Jews used to mix with them, but the Lord went and mixed up with them. और हम देखते हैं कि परमेश्वर यहाँ पर कोई भी भेदभाव नहीं करता है। वो यहूदी नहीं थी और फिर भी कोई भी उससे मिलता जुलता नहीं था, फिर भी यीशु मसीह जो थे वहां पर मिले और उसके द्वारा परमेश्वर ने अपने कार्य को किया। And we see that Jesus Christ has come to save us, whether they are rich or poor or big sinners. The Lord loves us and wants to have fellowship with us. और परमेश्वर हमें बचाने के लिए आया है, चाहे हम अमीर हो या गरीब हो, चाहे बहुत बड़े पापी हो, परमेश्वर हमसे प्रेम करते हैं और हमें बचाने आए हैं। So sisters, we also should always mix around with all the different types of people, even though they are sweepers or even ordinary people. We must mix around them and God expects us to tell the good news to them also. इसलिए बहनों, हमें भी सबसे घुल मिल के रहना है, चाहे वो झाड़ू निकालने वाले क्यों ना हो, चाहे छोटे से छोटा काम करने वाले क्यों ना हो, हमें सबसे मिलजुल कर रहना है और उन्हें खुशखबरी देनी है। Every soul is precious in the eyes of God. हर एक आत्मा जो है परमेश्वर की आंखों में बहुमूल्य है। The devil comes to steal, to kill and to destroy. वो शैतान जो है वो आता है नाश करने, घात करने और चोरी करने। The Lord wants to save people and we also should want to save people. और यीशु मसीह चाहते हैं कि लोग बचाए जाए और हमने भी यही चाहना है कि लोग जो है बचाए जाए। We don't want anybody to go to hell. हमें ये नहीं चाहना है कि कोई भी नरक जाए। Even our worst enemy should not go to hell. चाहे हमारे बहुत बड़ा ही क्यों नहीं कोई दुश्मन हो, वो भी
नरक नहीं जाना चाहिए। But we should tell them the good news, and if they believe, they will get eternal life and be with the Lord. हमें उसको सुसमाचार सुनाना है, अच्छी खबर सुनानी है। यदि वो बदल जाता है तो परमेश्वर के अनुग्रह उस पर होगा। Jesus, when he was on the cross, also he saved that the thief on the cross when he cried out to him. Jesus said, "Yes, today you will be with me in heaven." और यीशु मसीह जब क्रूस पर थे, जब वहां पर वो जो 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 डाकू था, उसको परमेश्वर ने बचा लिया कि तू अभी मेरे राज्य में होंगे। So, dear sisters, even if you are in a lot of trouble, any time whether you are going to die also, you can cry out to the Lord. The Lord will save you. और बहनों, किसी भी परिस्थिति में आप क्यों ना हो, चाहे मरने पर भी हो, यदि आप परमेश्वर को पुकारेंगे तो वो आपके सुनेगा। God loves humble and repentant people. क्योंकि परमेश्वर दीन, नम्र और जो पश्चाताप करते हैं उनसे प्रेम रखते हैं। So we see this from the life of Jesus, that he is so loving and compassionate, and because of that, the area of the province of Samaria came to know the good news of Jesus Christ. और ये हम सीखते हैं यहाँ पर यीशु मसीह के बारे में कि वो बहुत ही दयालु हैं, कि उसने उसने सामरी स्त्री पर दया की और उसके द्वारा बहुत से लोग बचाए गए। And God has a plan not for to condemn us, but to give us a wonderful salvation. और परमेश्वर का जो योजना है, हमें दोषी ठहराने के लिए नहीं है, हमें अद्भुत जीवन देने के लिए। He has a plan for you, a specific plan, and let us walk in the will of God. और हमारे लिए, सभी के लिए अलग अलग योजनाएं हैं, यदि हम परमेश्वर की इच्छा के अनुसार चलते हैं। Whatever you do, we will do for the glory of God. हम चाहे जो कुछ करें, हम सब कुछ जो कुछ करें, हम परमेश्वर की महिमा के लिए करें। So with thankfulness, we will serve the Lord. और धन्यवाद के साथ परमेश्वर की स्तुति करें। Amen. So, dear Amen. Sisters, this opportunity is there for all of you to share one by one, quickly, whatever God has spoken to you. From this Samaritan woman's life or from your own personal life, you can share. When we have got about half an hour left, let us begin to encourage one another. Ek dusre ko protsahan karenge. Bhai bhi shuru kar sakta hai. Kuch ki aapke dil mein hai, wo baat karna chahiye. Main Parmeshwar Pita ka dhanyawad karti hu aur मैं पहले इसकी पहले भी सवाल जो हुई थी सामरी स्त्री के बारे में, उसमें मैंने एक बात देखी थी। और जब ब्रदर कह रहे थे कि वो 12 बजे आती थी पानी भरने के लिए, वो इसलिए आती थी क्योंकि वहां पर कोई नहीं रहता था पानी भरने के लिए, क्योंकि सुबह ही सारी महिलाएं आ जाती थी और क्योंकि धूप रहती थी इसलिए कोई भी दिन में नहीं आता था। पर वो अकेली आती थी वहां पर ताकि उससे कुछ सवाल या जवाब ना किए जाए, और वो सबसे छुप के वहां पर रहती थी क्योंकि लोगों की नजरों में वो एक पापी स्त्री थी। पर परमेश्वर तो मन को देखते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है परमेश्वर की, यीशु मसीह जो है हमारे मन पर उसकी नजर रहती है। चाहे लोग कुछ भी कहें, पर हमारा मन जो है वो परमेश्वर के लिए सच्चा होना चाहिए। यही बात मैं सोच रही थी। और पर उसके बाद क्या होता है कि जब यीशु मसीह उनसे बात करते हैं तो वो अपना घड़ा छोड़कर लोगों के पास चली जाती है। मतलब मैंने ये सोचा कि फिर उसने परवाह नहीं की लोगों की, कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, पता नहीं मानेंगे कि नहीं मानेंगे, मैं कैसे जाऊं। शर्म नहीं करी उसने जाने से। जैसे ब्रदर ने बताया कि हमें जैसे सबको सुसमाचार सुनाना चाहिए, बिल्कुल भी ऐसे घबराना नहीं चाहिए। घबराने से कुछ नहीं होगा, मतलब हमें परमेश्वर ने बचा लिया, किसी ने तो हमें सुसमाचार सुनाया है, उसके द्वारा हम बचाए गए हैं यीशु मसीह के द्वारा। पर किसी ने तो हमें वचन सुनाया है, तो वैसे ही किस वक्त कौन बदल जाए या किस वक्त परमेश्वर किसका जीवन बदल दे हमारे द्वारा, हम नहीं जानते। तो मेरे को बहुत अच्छी लगी थी ये सामरी स्त्री, जो मतलब उसका पाप ऐसा था कि सबकी नजरों में बहुत बुरा था। मतलब 5 हस्बैंड थे उसके, मतलब बहुत ही बड़ी बात है उस टाइम अगर अपन देखे तो, और आज के समय में भी। पर उसने कुछ भी नहीं सोचा, जब उसको यीशु मसीह मिल गया तब वो दौड़ गई सब लोगों के पास कहने के लिए कि वो जो था जो मेरे बारे में सब कुछ कह दिया है, कहीं यही तो मसीह नहीं है। अब उसने ये नहीं सोचा कि लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे और मेरे बारे में भरोसा करेंगे कि नहीं करेंगे। पर बहुत सारे लोग, यीशु मसीह ने उसको इस्तेमाल करना था कि बहुत सारे लोगों का उद्धार करवाने के लिए। तो परमेश्वर किसी को भी इस्तेमाल कर सकता है, हमें या हमारे द्वारा, हम जिसको सुसमाचार सुनाए उसको, तो हमें जरूर सुसमाचार सुनाना चाहिए। और यही बात मैंने ना वहां पढ़ी थी थ्रू द बाइबल में, मैं आयुब की किताब पढ़ रही थी वहां पे,
और ब्रदर जैक भी कह रहे थे कि यीशु मसीह उनको उन पर भी बहुत सारे आलोचना की गई है, बहुत सारे गलत शब्द उनके लिए इस्तेमाल किए गए हैं, पर वो क्या कहते हैं कि यीशु मसीह मेरे बारे में क्या कहता है मुझे उसकी परवाह है, लोग क्या कहते हैं मुझे उसकी बिल्कुल परवाह नहीं, इसलिए हम आगे बढ़ पाएंगे, अगर लोग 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 के पीछे पड़े रहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए वो आज हम उनके द्वारा आशीषित होते हैं, परमेश्वर हमें उनके द्वारा आशीषित करते हैं और बहुत ही अद्भुत तरीके से। और फिर अय्यूब के बारे में भी वहां पर लिखा हुआ था कि ये ना जो तो तीन उसके उनके जो दोस्त थे और उनकी पत्नी पर शैतान ने उसको इस्तेमाल किया था, उसकी पत्नी को, उसके बच्चे मर गए थे और उसकी घर वर सब चला गया था, पर शैतान ने उसकी पत्नी को नहीं मारा था। क्यों? क्योंकि शैतान को उसकी पत्नी को यूज करना था उसको परेशान करने के लिए, पर उसको फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता था। मतलब लोग क्या कहते हैं हमें उसके पीछे नहीं, पर यीशु मसीह को खुश करने के लिए हमें जीवन जीना चाहिए। आमीन। आमीन। जस्ट ओपन योर माउथ एंड गिव थैंक्स टू गॉड, जो कुछ प्रभु ने आपको सिखाया है। हम परमेश्वर का मैं धन्यवाद करती हूँ। सामरी स्त्री से मैंने भी बहुत सारी चीजों को सीखा है। सबसे पहले जब यीशु मसीह सामरी स्त्री के पास जाते हैं और बोलते हैं कि मुझे तुम पानी पिलाओ, तो पर वो तो सामरी होती है और यीशु मसीह यहूदी है, उसके साथ कोई मिक्सअप नहीं होता है। पर यीशु मसीह जो है वो बहुत हम्बल है। यीशु मसीह हमें भी बोलते हैं कि मेरे पास आओ, मुझसे सीखो, कि वो कितने हम्बल और हमें भी इतने ही हम्बल होना है। वो उसके पास जाते हैं कि तुम मुझे पानी पिलाओ, और वो इतनी ज्यादा पाप वाली स्त्री होती है, बहुत ज्यादा व्यभिचार में होती है वो स्त्री, फिर भी यीशु मसीह जो है वो उसके सामने बहुत बड़ी बड़ी बातों को उजागर करते हैं, क्योंकि वो ऑनेस्ट थी। इसलिए मैंने ये चीज सीखी कि जो भी चीजें थी उसने वो यीशु मसीह के सामने खुल करके बोल दी, वो बिल्कुल ऑनेस्ट थी यीशु मसीह के सामने। इसलिए यीशु मसीह ने उसको आराधना के बारे में बताया, आत्मा और सच्चाई में आराधना करना, और यीशु मसीह ने उसे पवित्र आत्मा के बारे में बताया। बहुत बड़े बड़े प्रकाशन यीशु मसीह ने उसे दिए, और फिर बाद में भी फिर वो स्त्री भी फिर जा करके सबको बताती है, और यीशु मसीह ने उसे भी बचाया और उसके साथ और बहुत सारे लोगों को बचाया यीशु मसीह ने। ये मैंने सीखा सामरी स्त्री से। आमीन। आमीन। और सिस्टर्स, चलो कितना ब्रीफली छोटा छोटा बता दीजिए। तो दीपिका, तो डोना, जेनिफर, जल्दी जल्दी बोल दीजिए, अभी टाइम है आपको। प्रभु का वचन दीजा, अनीता, संगीता, सीमा, अभी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपको शेयर करने के लिए। परमेश्वर को मैं धन्यवाद देती हूँ। जो सामरी स्त्री से बहुत कुछ सीखने मिला, उसमें से एक अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि जब यीशु मसीह सामरी की जो स्त्री है उसके बारे में सारी बातें बताते हैं कि उसके जब उसको पूछते थे अपने पति को बुला के लाने के लिए, जब यीशु मसीह कहते तो वो बोल देते कि मेरा पति है ही नहीं, और जब परमेश्वर उसके यीशु मसीह उसके बाद उसके जीवन की सारी बातें जब उसको बताते हैं तो बहुत ही ईमानदारी से सारी बातें वो एक्सेप्ट कर लेती है। वो ईमानदारी जो है मुझे बहुत ही अच्छी लगी कि उसने बाहर का कोई व्यक्ति है वो कई बार नॉर्मली लोग बाहर के लोगों से अपने जो निजी जीवन की बातें हैं वो छिपाते हैं, खुला नहीं करते, स्पेशल करके खास करके अपना जो चरित्र के विषय में अगर कुछ खराब हो तो बिल्कुल भी बताते नहीं है। तो यहाँ पे जो उस स्त्री थी वो ईमानदार होकर सब कुछ कह देती है, मतलब पूरी ईमानदारी से यीशु मसीह को सारी बातें बता देती है और कबूल लेती है। वहां पे हम देखते हैं
हमें भी अपने जीवन में बहुत ही ईमानदार होना चाहिए। हमारे जीवन में कोई भी क्षेत्र में अगर हम हमारे जीवन में कुछ भी खराब चीजें हैं, सब कुछ हमें परमेश्वर के सामने कबूलना चाहिए, तो ही हमें परमेश्वर अपनी सच्चाई को प्रकट करके देते हैं। क्योंकि उस शमरी की स्त्री ने उस सारी बातों को कबूल किया था, उसने ईमानदारी से अपनाया था, इसीलिए यीशु मसीह ने उसको प्रकट किया कि जो आने वाला जो मसीह है, मसीहा हूँ वो मैं ही हूँ करके उसको प्रकट किया। परमेश्वर को बहुत धन्यवाद देती हूँ। और हमें मुझे मुझे भी यही सीखने मिला कि उसमें उसके जीवन से कि हमें भी अपने जीवन में बहुत ही ईमानदार होना चाहिए। हमारे जीवन के हर एक क्षेत्रों को लेकर परमेश्वर से हमें कुछ भी नहीं छिपाना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर को परमेश्वर से हम कुछ छिपा ही नहीं सकते। परमेश्वर सब कुछ जानते हैं, हम क्या सोचते हैं, हम क्या करते हैं अकेले में, सब कुछ जानते हैं। तो हमें बहुत ही ईमानदारी से होना है, तो ही परमेश्वर हमारे जीवन में कार्य करेंगे। परमेश्वर को मैं धन्यवाद देती हूँ। आमीन। Anybody else? और कुछ भी शेयर करना चाहते हैं, प्रभु का धन्यवाद करना चाहते हैं, तो भी प्रभु का धन्यवाद के लिए आपकी बुक खोल के बोल सकते हैं। ये सिस्टर्स मीटिंग है, सो आपको भी शेयर करना बहुत ही आवश्यक है। प्रभु का धन्यवाद करना, हर तकलीफ में प्रभु हमारे साथ है। Anybody else? So Jennifer, is there around Deepika Singh? Open your mouth. So anyway, so what the Lord wants us to do, sister, can translate, Sonali? Yes, brother. Yeah. So he wants us to live a life in fellowship with God. और यीशु मसीह हमसे क्या चाहते हैं कि हम यीशु मसीह के साथ संगति रखें और अच्छे से एक जीवन जिए। As it says in truth and in spirit. और सच्चाई और आत्मा के साथ। All of us can worship God in spirit and in truth. और हम सब परमेश्वर की आराधना सच्चाई से और आत्मा से कर सकते हैं। And God, Jesus told these great secrets to this Samaritan woman, who was such a simple woman. और परमेश्वर ने अपने बड़े बड़े जो बातें हैं उसके ऊपर उजागर की, जो एक सामरी स्त्री थी। Because she was so honest and humble. क्योंकि वो बहुत ही दीन और नम्र थी। He could not tell all these things to his own disciples, but he could tell them to a humble person. यहाँ तक कि उसने अपने चेलों पर प्रकट नहीं किया था, पर उसने जो सामरी स्त्री से जो बहुत ही नम्र थी उसके ऊपर अपनी बातों को प्रकट किया। And that's what the Lord says in Matthew chapter 11. और इसी में मत्ती 11 अध्याय में परमेश्वर का वचन कहता है, Verse 25. 29 वचन, 25 वचन। At that time Jesus answered and said, I praise thee, O Father, Lord of heaven and earth, that thou didst hide these things from the wise and the intelligent and didst reveal them to babes. And verse 26, Yes, Father, for thus it was well pleasing in thy sight. 25 वचन, उसी समय यीशु ने कहा, हे पिता, स्वर्ग और पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि तूने इन बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रकट किया। हाँ, 26 वचन, हाँ है पिता,
क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा। So God has a habit of, you know, hiding things from all the proud and the intelligent people. और परमेश्वर की आदत है कि वो जो समझदार होते हैं, जो अपने आप को ज्ञानवान समझते हैं, उनसे वो अपनी बातों को छुपाए रखता है। God doesn't like to speak and God doesn't like to speak at all to proud people and people who think that they know everything. और परमेश्वर बिल्कुल पसंद नहीं करता उन लोगों से बात करना जो अपने आप में घमंडी होते हैं और उनको ऐसा बोलते हैं कि उन्हें सब कुछ पता है। That's why God, but God reveals himself to the babies. और परमेश्वर अपने आप को छोटे छोटे बालकों पर प्रकट करता है। What do babies know? और छोटे छोटे जो बच्चे उनको क्या पता है? Jesus said, except you get converted and become like little children, you will not get and enter the kingdom of God. और यीशु मसीह का वचन कहता है कि जब तक तुम मन फिराकर इन बालकों के समान नहीं हो जाते तब तक परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते। A small child, 1 year or 2 year is so innocent, they will believe everything that you say. और एक छोटा सा बच्चा जो 1 या 2 साल का है वो बहुत ही मासूम होता है, जो आप कहते हैं वो वही समझता है। He doesn't think that he is very clever. वो ये नहीं सोचता कि मैं बहुत चालाक हूँ। And he knows anything. He says, no, I want to learn whatever everybody tells him, he believes. और वो ये नहीं कहता कि मुझे सब पता है, वो ऐसा कहता है कि हाँ मैं सीखना चाहता हूँ और जो कुछ उससे कहा जाता है वो विश्वास करता है। And to them, the whole God will reveal. There's a revelation that comes to people like that. और ऐसे ही बालकों के समान जो व्यक्ति होते हैं उन पर अपने जो परमेश्वर है उन पर अपनी बड़ी बातों को प्रकट करते हैं। God shows all humble people how much he loves them. और परमेश्वर हर एक दीन और नम्र जो लोग होते हैं उन पर प्रकट करते हैं कि वो कितना प्यार करते हैं। In spite of all their problems and difficulties that go on in their life, God reveals that God loves them very much. और जितनी कठिनाइयों से और मुसीबतों से हम गुजरते हैं परमेश्वर हम पर प्रकट करते हैं कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। And because of that, they are free from all anxiety. और इसीलिए वो सारी चिंताओं से मुक्त हो जाते हैं। That is why small children do not have any tension and anxiety. और इसलिए जो छोटे बच्चे होते हैं उनको कोई भी चिंता नहीं होती। Even if there is a big problem in their house, they don't have food, the children are not anxious. चाहे वो बहुत बड़ी तकलीफ उनके घर में आ जाए या खाने को उनके घर में ना हो पर बच्चे चिंता नहीं करते। Because they know somehow their father and their mother will provide for them. क्योंकि उनको पता है कहीं से भी उनके मम्मी या पापा उनके लिए खाने को लेकर आएंगे। So this is a great lesson for all of us have to learn, that we must not worry about things, but we really trust all our problems to the Lord, and He will care for us. और ये बातों को हम सीखते हैं कि हमें किसी बात की चिंता नहीं करनी है, परमेश्वर को सारी बातें जाकर बता देनी है। So among the educated people and all the intelligent people, there's very little humility. और जो भी जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं उनमें बहुत ही कम नम्रता होती है। Even among Christians who are senior and there are many pastors and teachers, there's very little humility. और यहाँ तक कि जो बड़े बड़े जो पास्टर होते हैं उनको जैसे बाइबल का ज्ञान बहुत ज्यादा होता है तो बहुत ही कम दीन और नम्र होते हैं। That is why God doesn't speak to them at all. इसलिए यीशु मसीह जो है उनसे बिल्कुल बात नहीं करते। So we have to humble ourselves and become like the Samaritan woman, completely honest before God. इसलिए हमें अपने आप को दीन और नम्र करना है जैसे ये सामरी स्त्री थी और अपने आप को सब कुछ यीशु मसीह को बता देना है। Otherwise God will bypass us. नहीं तो परमेश्वर हमें छोड़ देंगे। Just like Job had to humble himself and say, Lord, I'm nothing. I put my hand on my mouth. I will not say anything more. और अय्यूब जैसे अपने आप को दीन और नम्र किया था कि उसने कहा था कि परमेश्वर में कुछ भी नहीं हूँ। Then God accepted his prayer and blessed him tremendously. और उसके बाद परमेश्वर ने उसकी प्रार्थनाओं को सुना और उसके बाद उसको बहुत आयत से आशीष भी दिया। He became such a happy man and God blessed his material things also. और वो बहुत ही खुश व्यक्ति हो गया और उसको परमेश्वर ने भौतिक वस्तुएं भी दी बहुत आयत से। How wonderful God Jesus brought the salvation to this backward people of Samaria. और कितनी अद्भुत रीति से परमेश्वर ने आशीष दी जो बहुत ही नीची जाति की थी सामरी स्त्री। All these Jews who were high class people, God, Jesus did not could not say anything because they always criticizing him.
और जो बड़े बड़े जो लोग थे, जो यहूदी लोग थे, परमेश्वर ने उन पर प्रकट नहीं किया क्योंकि वो हमेशा दोष लगाते थे। And but the Samaritans received him humbly, and God told them that I am the Messiah. And because of that, the whole of Samaria became, many other people in Samaria came to Christ. और सामरी स्त्री ने बहुत ही दीन और नम्र होकर उसको स्वीकार किया, और फिर उसके बाद जो पूरे गांव वालों को यीशु मसीह के बारे में बता दिया। So God, Jesus goes out of our way to help us. परमेश्वर जो है, यीशु मसीह जो है, हमारे लिए, हमारे मदद करने के लिए कहीं तक भी जा सकते हैं। He wants to meet us personally. हमें हमसे वो बहुत ही व्यक्तिगत रूप से मिलना चाहते हैं। He could have gone with the disciples to the village to buy bread, but he said, "No, I will wait here at the well. I know the Father told me to wait. I want to meet this lady and tell her the good news." और वो चेलों के साथ वहाँ पर रोटी लेने के लिए नहीं गए। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं यहीं पर बैठूंगा, क्योंकि पिता ने उनसे कहा था वहाँ पर बैठने के लिए, और सामरी स्त्री वहाँ पर आई उससे बात करने के लिए। And in spite of that time, the men would not speak to women. So Jesus said, "No, I will speak to this woman because my Father has told me, and even though she is a low caste woman, I will speak to her." और उस समय में जो पुरुष थे वो स्त्रियों से बात नहीं कर सकते थे, फिर भी क्योंकि पिता की आज्ञा थी, तो यीशु मसीह ने उस सामरी स्त्री से बात की, और जो जो कि वो बहुत ही नीचे जाति की थी, and although she was a terrible sinner, और बहुत ही बड़ी पापिन थी वो। In our life also, we would not like to speak to such ladies. और यहाँ तक कि हम जो हैं ऐसी स्त्रियों से बात करना तक पसंद नहीं करते। Jesus took a risk, and even the disciples were very surprised that he was speaking to such a lady. और यहाँ तक कि जो चेले थे वो बहुत ही चौंक गए कि ऐसी स्त्री से यीशु मसीह बात कर रहे हैं। So we see the Lord loves sisters, and very much, even though you are very discouraged, God loves us and cares for us. यीशु मसीह हमसे बहुत प्रेम करते हैं बहनों, चाहे हम बहुत निराशा में क्यों ना हो या पाप में क्यों ना हो, परमेश्वर हमसे प्रेम रखता है। That's why Jesus lifted up the women, status of women, to so high levels that they could travel with him and also spread the good news along with them. और उस सामरी स्त्री को परमेश्वर ने उठाया, उसके गांव में परमेश्वर ने उसको बहुत सारे से उसको आगे बढ़ाया। Not only this Samaritan woman, so many other women. और ना ही कि सिर्फ सामरी स्त्री, बहुत सारी स्त्रियां ऐसी हैं। So many people whose their children were sick and demon possessed, the Lord loves and he hears their prayer of the sisters. और बहुत सारी बहनें ऐसी थी जो आई, जो उनके बच्चे शैतान की बंधन में थे, उनके दुष्ट आत्माएं थी, परमेश्वर ने उनको छुड़ाया। So my dear sisters, you all can also pray to the Lord for all your problems in life, that people may turn to the Lord, your family members, the problems in your family, because you pray, God will hear and God will answer your prayers. इसलिए बहनों, हमें परमेश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए, कुछ भी तकलीफ हो, दुख हो हमारे जीवन में, हमारे परिवार में, हमारे रिश्तेदारों में, परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को सुनेंगे। So we have a great, wonderful God. हमारे पास बहुत ही अद्भुत और अच्छा परमेश्वर है। He is now the creator of the heaven and earth, Jesus Christ, who is sitting in heaven and he listens to our prayer. यीशु मसीह जो है आकाश और पृथ्वी का कर्ता है, जो स्वर्ग पर विराजमान है और हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है। He will forgive our sins when we come to the throne of grace. हमारे पाप को क्षमा कर देता है यदि हम उसके अनुग्रह में आते हैं तो। And when we come, he will give us the help and the grace of God to overcome all our fears and anxieties and all our sins. और हम उसके पास आते हैं तो वो सारे हमारे हमारे अनुग्रह से भर देता है, ताकि हम डरे नहीं, घबराए नहीं, और हमें पवित्र आत्मा देता है। So dear sisters, every day we can come close to the Lord. और इसलिए बहनों, हम हर एक दिन परमेश्वर के करीब आ सकते हैं। Don't get discouraged. कभी भी निराश नहीं होना। He is there to come to encourage us. यीशु मसीह जो है हमें प्रोत्साहन देने के लिए आए।